अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? कैसे हैं? ठीक हैं, खैर आफियत से हैं? आपके बर्ड भी कैसे हैं? खैर आफियत से हैं? जैसे कि है दोस्तों, हमने पिछली अपनी वीडियो के अंदर टीसीबी की ऐड लगाई थी, तो हमने वो बर्ड आज सेल कर दिए हैं। तो शज़ेब भाई हैं हमारे, वो मेरे कज़न भी हैं, भाई भी हैं, तो वो आ रहे हैं लेने के लिए। तो इंशाल्लाह हमने आज उन्हें टीसीबी भी देने हैं और आपको दिखाएंगे कि टीसीबी हमारे किस साइज़ के थे और किस कलर के। 4 पीस शज़ेब भाई ने कलेक्ट किए हैं अपने, माशाल्लाह अच्छे साइज़ वर्किंग में आपको दिखाते हैं। माशाल्लाह ये हमारे घर के ऐसी वर्किंग के अंदर निकले हुए टीसी भी हैं। तो अब हम शज़ेब भाई को पार्सल अपना पैक करके देते हैं। तो वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो को आप इंतज़ार कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में अच्छी से अच्छी डील